औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं आपको अमराज़ रिया के बारे में बताऊंगा कि रिया क्या चीज़ है। इस अमराज़ रिया है, इनके पैदा होने के असबाब क्या है, अगर पैदा हो जाती हैं तो इनको दूर करने के लिए कौन कौन सी अद्वियात इस्तेमाल की जाती हैं। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में जो मैं चीज़ें आपको मुतारिफ़ करवा रहा हूँ, ये इंतहाई आसानी के साथ बाज़ार से भी मिल जाती हैं और हर शख्स आसानी इन्हें ख़रीद भी सकता है। ये कोई ऐसी नायाब चीज़ें नहीं हैं। अल्लाह न करे अगर किसी को अमराज़ रिया पैदा हो जाती हैं और कोई इसमें मुब्तला हो जाता है तो इन अशिया को बआसानी ख़रीद कर घर पर सफ़ूफ़ बनाकर आप इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह ताला बफ़ज़्ल खुदा हर किस्म के अमराज़ रिया, और अगर रिया के अंदर बलगम वग़ैरह पैदा हो जाती है तो इसको ख़ारिज करने के लिए ये बहुत आला नुस्ख़ा है, लाजवाब नुस्ख़ा है। इंतहाई आसानी के साथ सस्ते दामों इसे ख़रीदा भी जा सकता है, और अगर अल्लाह ना करे किसी को बनाने में दुश्वारी हो तो वो हमारी खिदमत हासिल कर सकता है। नाज़रीन, अमराज़ रिया क्या होता है? अमराज़ रिया फेफड़ों के अमराज़ को कहते हैं। जैसे आजकल एक मशहूर मर्ज़ कोरोना वगैरह आया है जो कि फेफड़ों के मर्ज़ से ही मुतल्लिक़ है। नाज़रीन, फेफड़ों के अंदर इन्फेक्शन का हो जाना, फेफड़ों के अंदर बलगम का पैदा हो जाना और इस बलगम वगैरह को जिस्म से ख़ारिज करना, सांस की तंगी को दूर करना, सांस की तंगी को दूर करना, क्योंकि निज़ाम तनफ़ुस में जब भी कोई बिगाड़ पैदा हो जाता है तो जब तक उसको दूर नहीं किया जाता तो जिस्म के अंदर ऑक्सीडेशन का अमल इंतहाई सुस्त पड़ जाता है, जिसकी वजह से खाई हुई खुराक जो बदन भी सही मानों में नहीं बन सकती और जिस्म के अंदर जो कंडक्टिंग टिश्यू ब्लड है वो भी अपने अफ़आल को सही मानों में सर अंजाम नहीं दे सकता। नाज़रीन, ये अमराज़ रिया जो हमारी हिकमत की ज़बान में बोलते हैं, जिसे फेफड़ों के मर्ज़ कहते हैं, और अल्लाह ना करे फेफड़ों का सरतान भी हो तो अल्हम्दुलिल्लाह इस दवाई के इस्तेमाल से अल्लाह के रहमत से फेफड़ों के सरतान, फेफड़ों के अंदर बलगम का जमा हो जाना और फेफड़ों के जुमला अमराज इसके खाने से इंशाअल्लाह ताला फज़ल खुदा रफ़ा हो जाते हैं। ये वो चीज़ें हैं जो आजकल इंतहाई आसानी से मिलती हैं, कुदरती चीज़ें हैं, कुदरती जड़ी बूटियाँ हैं। मैं आपको एक एक करके इस वीडियो में दिखा रहा हूँ कि उम्मीद है आप इन्हें समझ भी गए होंगे, लेकिन इन केस अगर किसी की समझ में ये नहीं आता तो मैं आपको बिल्कुल वज़ाहत के साथ समझाता हूँ। मेरे मोहतरम नाज़रीन, इससे पहले मैं अगली वज़ाहत में जाऊँ तो आपसे गुजारिश करता चलता हूँ कि जिन मेरे मोहतरम बिरादरान ने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी आने वाली वीडियो को अपने मोहतरम नाज़रीन तक पहुँचाएँ ताकि हो सकता है किसी का भला हो जाए। नाज़रीन, अपने इस अमल का मैं आपसे किसी किस्म का कोई मुआवजा तलब नहीं करता। नाज़रीन, ये जो आपको वीडियो में अभी सामने नज़र आ रही है इसको कहते हैं गुल सुर्ख, जो हर शख्स की एक्सेस में है। हर शख्स बखूबी जानता है कि गुल सुर्ख क्या है, मगर गुल सुर्ख से समझ गए होंगे, गुल सुर्ख गुलाब के फूल को कहते हैं। ये गुलाब के फूल हैं जो सूखे हुए आपको नज़र आ रहे हैं। ये 100 ग्राम लेने हैं। उसके बाद ये जो चीज़ आपको नज़र आ रही है, हर शख्स बखूबी जानता है कि पुदीना क्या चीज़ होती है। ये पुदीना है जो खुश्क हालत में मेरे सामने मौजूद है। इसका 100 ग्राम लेना है। और इसके बाद ये जो चीज़ आपको नज़र आ रही है ये बर्ग बांसा है। बर्ग बांसा एक ऐसी बूटी है जिसके ये पत्ते और डंडियाँ हैं। बाज़ लोगों को इसके बारे में सही मानों में तारुफ नहीं है और मैं आपको बता रहा हूँ, इसको बर्ग बांसा कहते हैं। इसका भी 100 ग्राम लेना है। उसके बाद ये जो चीज़ आपको नज़र आ रही है ये काली हरड़ है। हरड़ एक सब्ज़ किस्म की होती है और एक काली किस्म की होती है। ये जो आपको नज़र आ रही है ये काली हरीड़ है। हरीड़ भी कहते हैं और हरड़ भी कहते हैं। इसका भी 100 ग्राम लेना है। हर शख्स के जानी पहचानी चीज़ हर किचन में मौजूद और हर शख्स जानता भी है, उम्मीद है हर शख्स ने खाया भी होगा।
इंतहाई मशहूर चीज़ है, इसको कहते हैं सौंफ। ये जो आपको नज़र आ रही है इसका भी 100 ग्राम लेना है। ये वो चीज़ है जो अपनी तारुफ की मोहताज नहीं है, बहुत मशहूर चीज़ है और इंतहाई आसानी से बाज़ार से भी मिल जाती है। इसको कहते हैं अजवाइन। अजवाइन देसी है, इंतहाई आला चीज़ है, जिस्म के अंदर से गर्मी और हिद्दत को ख़त्म करके पुराने से पुराने बुखार को भी जिस्म से निकालने के लिए इंतहाई मुफीद चीज़ है। इसका ज़लाल अगर मिट्टी के बर्तन में इसको रात को भिगो कर रखा जाए और सुबह पुराने से पुराना बुखार, जिसे बुखार को ना कहते हैं या तिप को ना कहते हैं, अगर इसका ज़लाल सुबह नहार मुँह यानी फ़िल्टर करके उस पानी को उसके अंदर शक्कर की एक मुनासिब मिकदार जायका के लिए डालकर उस पानी को अगर पी लिया जाए तो कोने से कोना बुखार यानी पुराने से पुराना बुखार भी जिस्म से रफ़ा हो जाता है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके बुखार उतरने का नाम नहीं लेता। अगर वो इस अजवाइन देसी का ज़लाल का इस्तेमाल नहार मुँह शुरू करते हैं तो अल्लाह की फ़ज़ल से उनका पुराने से पुराना बुखार भी जिस्म से रफ़ा हो जाता है। आपको मुख्तलिफ़ अद्वियात के खाने का इंशाअल्लाह ज़रूरत पेश नहीं आएगी। और ये जो चीज़ आपको नज़र आ रही है ये एक ऐसी आला चीज़ है जो कोरोना के मर्ज़ को दूर करने के लिए इंतहाई मुफीद है और इस वक्त कोरोना के मरीज़ों पर इस्तेमाल हो के मार्केट में ये नापीद हो चुकी है। अभी इंतहाई नायाब है, बड़ी मुश्किल से मिलती है, मगर हर शख्स इसे जानता है, जिसके बारे में हज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया कि सना मक्की हर मर्ज़ का इलाज है। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शहद के बारे में भी फरमाया कि हर मर्ज़ की शिफा है इसमें। तो कलवंजी के बारे में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हर मर्ज़ की शिफा है। तो नाज़रीन, ये जो चीज़ आपको नज़र आ रही है इसको कहते हैं सना मक्की। इसका भी 100 ग्राम लेना है। ये जो चीज़ें जो मैंने ज़िक्र की हैं ये तक हर एक चीज़ को 100 ग्राम लेना है और 100 ग्राम लेने के बाद इन तमाम चीज़ों को सफ़ूफ़ बना लेना है। सफ़ूफ़ बनाने के बाद ये एक आपके पास मुरक्कब दवा तैयार हो जाएगी, जिसकी आपने 1 चम्मच निहार मुँह पानी के साथ इस्तेमाल करनी है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त शाफ़ीउल अमराज़ है और वो इरशाद फरमाता है कि मैं कोई मर्ज़ पैदा नहीं करता जब तक उसकी दवा शिफा ज़मीन पर उतार नहीं देता। तो नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक के करम से ये सफ़ूफ़, ये तमाम अदविया का जो सफ़ूफ़ है इसको आप तैयार करें, ग्राइंड करें और उसके बाद इस सफ़ूफ़ की 1 चम्मच जो है वो निहार मुँह पानी के साथ इस्तेमाल करें। चंद हफ्ते के इस्तेमाल से अल्लाह पाक के करम से फेफड़ों के जुमला अमराज आपके जिस्म से रफ़ा हो जाएंगे, सांस आसानी से आएगा, मौजूदा बलगम रफ़ा हो जाएगी, खांसी ख़त्म हो जाएगी, सरतान फेफड़ों के जो है, फेफड़ों का सरतान जिसे बोलते हैं, फेफड़ों का कैंसर अल्लाह के करम से ख़त्म हो जाएगा। इंशाअल्लाह शाफ़ीउल अमराज़ मेरा मालिक है। आप इसको आज़माएँ और इसके ऊपर इस वक्त तकरीबन 360 रुपये जुमला लगते हैं। 360 रुपये जुमला इन अद्वियात पर लगते हैं। आप ख़रीदें, अगर चाहें तो मैं इनकी कीमत भी बता सकता हूँ। ये अजवाइन खुरासानी जो है, अजवाइन देसी जो है, इसकी कीमत 40 रुपये है। ये जो पुदीना आपको नज़र आ रहा है इसकी कीमत 40 रुपये है। इसी तरह ये जो सौंफ आपको नज़र आ रहे हैं इनकी कीमत 50 रुपये है। इसी तरह ये जो बर्ग बासा नज़र आ रहा है इसकी कीमत 30 रुपये है। ये जो आपको सनाए मक्की नज़र आ रही है इसकी कीमत 40 रुपये है। ये जो काली हरीड़ आपको नज़र आ रही है इसकी कीमत 120 रुपये है। और ये जो गुल सुर्ख नज़र आ रहे हैं इसकी कीमत भी 40 रुपये है। ये तकरीबन 360 रुपये का मुरक्कब अमेज़ा है। इस दवा को आप घर पर तैयार करें। अल्लाह पाक शाफ़ीउल अमराज़ है। आपके जुमला अमराज रिया यानी फेफड़ों के अमराज को रफ़ा करने के लिए इंतहाई मुनासिब चीज़ है। अल्लाह पाक आपका हामी नासर हो, अल्लाह पाक आपको शिफा दे। नाजरीन, आखिर में फिर एक बार आपको याद दिलाता चलूँ, जिन भाइयों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को शेयर करना मत भूलें कि हो सकता है कोई ऐसा शख्स जिसको इस मर्ज़ जो है उसमें वो मुब्तला हो
वो हमारे इस वीडियो को देखने से अल्लाह पाक उसे शिफा से नवाजे और उसकी दुआओं के बेसाख्ता मुस्तहिक हम ठहरें। अल्लाह पाक आपका हामी और नासिर हो। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।